तनाव जो है वो बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है और इसी बीच जो है एक बड़ी खबर इस समय राजौरी से आ रही है, जहां पे एक एडीडीसी की जो है वो शहादत हुई है। जिस तरह से पाकिस्तान की जानिब से लगातार शेलिंग की जा रही है और सीज़ फायर वायलेशन की जा रही है। देर रात भी जिस तरह से आपने देखा कि किस कदर जो है वो बड़ी खौफनाक रात जो है आज की रात भी गुजरी, चाहे वो पुंछ राजौरी का इलाका हो या फिर बॉर्डर से सटे इलाके हों या फिर जम्मू शहर हो। देर रात काफ़ी सारे ड्रोन जो हैं वो गिराए गए और इस तरह से अगर अभी भी देखें तो इस समय भी लगातार जम्मू के अंदर सायरन की जो है वो आवाज़ सुनाई दे रही है और धमाकों की आवाज़ जो सुनाई दे रही है। और इसी बीच बड़ी खबर आ रही है कि हिंदुस्तान की जानिब से पाकिस्तान के 2 बड़े एयरबेस को जो है तबाह कर दिया गया है और इसकी जिम्मेवारी जो है वो वहाँ की जो DGISPR है उन्होंने कहा है कि हाँ वाकई यहाँ पे जो है एयरबेस को जो है वो तबाह कर दिया गया है। और वहीं अगर आप देखें तो उनकी जानिब से भी रिटेलिएट किया जा रहा है। कई इलाकों से अलग अलग खबरें आ रही हैं। देर रात भी हमने अब तक खबर पहुँचाई थी कि पंजाब के फिरोजपुर में भी किस तरह से जो है वो जहाँ पर एक ड्रोन जो है वो गिरा और वहाँ पर आग लगी और काफ़ी सारे लोग जो है वहाँ पर उस फैमिली के इंजर्ड हुए और एक लेडी जो है बहुत ज़्यादा क्रिटिकल भी थी। उसके बाद आग को बुझा लिया गया। लेकिन इधर अगर इस समय मैं जम्मू की बात करूं तो जम्मू से भी कुछ तस्वीरें सामने आई हैं बख्शी नगर या फिर रिहाड़ी कॉलोनी की, कि वहां पर भी एक ड्रोन जो है एक मकान को हिट कर गया है और वहां पर भी कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन ड्रोन हिट किया है, डैमेज जो है बिल्डिंग को हुआ है। ये अच्छी बात है, लेकिन जो है ये खबर जो राजौरी से आ रही है वो बड़े दिल को दहला देने वाली है। क्योंकि जो ऑफिसर्स कल मीटिंग ले रहे थे, जो ये बता रहे थे किस तरह से इस जंग के माहौल में हम लोगों को अपने आप को बचाना है, लोगों को बचाना है, लोगों की खातिर वो निकले हुए थे, वो जो है इस में शहीद हुए हैं। और भी बताया जा रहा है कि कैजुअल्टीज़ हैं, लेकिन फ़िलहाल अभी यही खबर है कि एडीडीसी जो है राजौरी उनकी जो है वो शहादत हुई है। और उसके अलावा भी अगर आप देखें तो राजौरी का ये जो सुरनकोट का इलाका है वहाँ पर शेलिंग बहुत ज़्यादा हुई है और ये देखा जा रहा है कि राजौरी शहर में शेलिंग होना और ये बीच जो शहरी इलाके हैं, बीच बाज़ार में जो है ये शेलिंग इस समय हो रही है और ये कहीं ना कहीं बड़ा ही एक चिंताजनक बात है। और इस चीज़ पर अगर हम देखें तो अभी लोग जो है बड़े परेशान हैं। लोग जो जम्मू में हैं वो जम्मू को छोड़कर अपने घर की तरफ जा रहे हैं, लेकिन अभी भी जब मैं इस समय आपके साथ बात कर रहा हूं और करीब 2 से 3 हज़ार लोग जो आप मेरे साथ इस समय जुड़े हो और अभी भी आवाज़ें जो है वो आ रही है। और इसी बीच खबर ये है कि उधमपुर के इस इलाके में भी धमाकों की 3 से 4 धमाके जो हैं वो सुनाई दिए हैं और उनकी आवाज़ें आई हैं। लेकिन ख़ास बात यह है कि जो हमारा एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो काबिल तारीफ़ है। जितनी भी कोशिश पाकिस्तान कर ले वो अपनी नापाक हरकतों से बाज तो आने वाला नहीं है, लेकिन उसे सबक सिखाने का असली वक्त अब आ चुका है और सिखाया भी जा रहा है। लेकिन जितने भी वो ड्रोन वहाँ से भेजे जा रहे हैं उन तमाम ड्रोन्स को जो है वो मार गिराया जा रहा है और उसका भरपूर मुंहतोड़ जवाब भी दिया जा रहा है। लेकिन इसी बीच अगर हम देखें तो देर रात भी चाहे वो सांबा का ये जो बॉर्डर लग रहा हो या फिर अरनिया हो, RS-पुरा हो या सरहदी ज़िला पुंछ हो, उधर टंगधार उड़ी वगैरह के जो इलाके हैं वहाँ पर जो है वो देर रात शेलिंग जो है वो कंटिन्यू रही। वहाँ पर लोग जो है काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। आधे से ज़्यादा लोगों ने जो है वो हिजरत कर ली है, वहाँ से निकल चुके हैं, अपना घर बार जो है वो छोड़ दिए हैं और सेफ मकामात पर चले गए हैं। और ऐसे में हम भी आप तक ये ज़रूर कहना चाहेंगे कि इस समय जो लोग बेसहारा हो चुके हैं, जिनके पास पनाह नहीं है इस समय, आप उनको ज़रूर शेल्टर प्रोवाइड कीजिए, क्योंकि यही वक्त है, एक आजमाइश है और ये वक्त नहीं रहेगा। लेकिन जो लोग इस समय मुसीबत में हैं, आप उनके काम जो है इस समय ज़रूर आइए, उनकी मदद जो है ज़रूर कीजिए। लेकिन जम्मू की अगर मैं बात करूं तो आज सुबह तकरीबन 5 बजे से ही जो है वो सायरन की आवाज़ें आ रही हैं और कुछ इस कदर धमाके भी सुनाई दिए, जिन्हें सुनने के बाद एक पैनिक सा सिचुएशन फिर से बन गया, लोगों में आया। लेकिन फोर्सेस की जानिब से अगर आप देखें तो उसका भरपूर मुँह तोड़ जवाब दिया जा रहा है। लेकिन लोगों को यहाँ पर भरोसा रखना चाहिए अपनी जो हमारी फोर्स है, जो हमारा एयर डिफेंस सिस्टम है या फिर बाकी हमारी एयरफोर्स है, नेवी है, इंडियन आर्मी है, हर बात का जो है वो हर सवाल का जो है उन्हें मुंह तोड़ जवाब इस समय दिया जा रहा है।
और भी दिया जाएगा। लेकिन इसी बीच अगर आप देखें तो कई मकामात इस समय ऐसे भी हैं जो बहुत बॉर्डर से सटे हुए हैं। आरिसपुरा की मैं बात करूं, सांबा की बात करूं, कठुआ की, या फिर उधमपुर की, या फिर पुंछ और राजौरी के कुछ इलाके हैं, नौशहरा का ये सेक्टर है, वहाँ पर लोग बहुत ज़्यादा पैनिक किए हुए हैं। वहाँ पर सिचुएशन जो है वो बहुत ज़्यादा ख़राब है, क्योंकि बॉर्डर के साथ जिस तरह से कुपवारा के अंदर भी देर रात बहुत ज़्यादा फायरिंग हुई है, शेलिंग हुई है। वहाँ पर जो पाकिस्तान की आर्मी है वो इन सारी चीज़ों की जो है वो वायलेशन कर रही है, वहाँ पे फायरिंग ज़्यादा कर रही है, और ख़ासकर जो है कायराना हरकत करके जो निहत्थे लोगों को, मासूम लोगों को निशाना बना रही है और आबादी वाले इलाकों के ऊपर जो है वो टारगेट कर रही है। आप सोचिए कि हिंदुस्तान की जानिब से अभी भी पाकिस्तान में जो हमले किए जा रहे हैं वो सिर्फ दहशतगर्दों के ठिकानों पर किए जा रहे हैं, जहाँ से वो पनप रहे हैं, जहाँ से वो उठ रहे हैं, जहाँ से वो ये जो दहशतगर्दी फैला रहे हैं, वहाँ किसी भी बस्ती में जो है वो अटैक नहीं किया जा रहा है। लेकिन यहाँ पर आप देखिए कि उसकी नीयत जो है वो बिल्कुल साफ नहीं नज़र आ रही है। लेकिन ऐसे में फिर से आज अगर सुबह की आप बात करेंगे तो ये बड़ी ही एक दिल दहला देने वाली आप खबर सुनिएगा कि राजौरी के जो हो ADDC हैं उनकी जो है इस में जो है वो शहादत हुई है। उनका गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में जो है उनकी डेड बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए लाया गया है। लेकिन अब जो लोग सरहदों पर हैं, शेलिंग हुई है, ज़ख्मी हुए हैं, अस्पतालों के अंदर है, तो मैं उम्मीद करूंगा कि जितने सारे लोग इस समय इस लाइव ब्रॉडकास्ट में मेरे साथ जुड़े हैं, आप उनकी सेहतयाबी के लिए दुआ कीजिएगा, मुल्क की अमन के लिए, सलामती के लिए जो है वो ज़रूर दुआ कीजिएगा, और दुश्मन से बचने की जो है वो दुआ कीजिएगा। और अभी भी मैं जब आपसे लाइव कर रहा हूँ तो शायद कहीं से मुझे भी फिर से सायरन की आवाज़ जो है सुनाई दे रही है, और धमाकों की आवाज़ जो है वो कंटिन्यू मेरे कानों तक पहुंच रही है। वो मैं आप तक अपडेट पहुंचा रहा हूं। आप मुझे कहां से इस समय देख रहे हैं, किन इलाकों से मुझे देख रहे हैं, आपके इलाके का अपडेट क्या है, रात किस कदर जो है वो गुजरी है, मुझे ज़रूर अपडेट कीजिएगा। क्या शेलिंग से कहीं कोई नुकसान तो नहीं हुआ है? अगर आप आसपास हैं, आपकी बात जो है वो नहीं पहुंचाई गई है, आप चाहें तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख सकते हैं, बता सकते हैं, क्योंकि लाइव को एंड करने के बाद मैं आप लोगों के उन कमेंट्स को पढ़ूंगा। आपकी जो अपडेट होगी, जो क्वेरी होगी, मैं उसे देखूंगा और ज़रूर आपके साथ कांटेक्ट करने की जो है वो कोशिश करेंगे। फ़िलहाल इस समय अगर आप जम्मू देखेंगे तो पूरा जिस तरह से रात को ब्लैकआउट रहा था, अभी भी पूरा शहर जो है वो सुनसान है, कोई लोग जो है वो बाहर नहीं आए हुए हैं। लेकिन इसी इंतज़ार में है कि कुछ जो चीज़ें हैं वो ठीक नहीं हो रही हैं, और इस तरह से जो ऑपरेशन सिंदूर चलाया गया, पाकिस्तान को जो है उसका मुंह तोड़ जवाब दिया गया। लेकिन पाकिस्तान को समझाने के बाद भी बार बार वो अपनी उन हरकतों से बाज नहीं आ रहा है। और भी क्या कुछ मज़ीद अपडेट होंगी वो भी मैं आप तक पहुँचाऊँगा। आप देखते रहिए न्यूज़ इनसाइडर 24/7।